हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल चीपेस्ट कार रिस्टोरेशन में। आज हम रिस्टोर करने वाले हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट। ये गाड़ी 2005 मॉडल है। इस गाड़ी के 14 साल ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं। आप गाड़ी की हालत देख सकते हैं। हम इस गाड़ी को मिनिमम बजट में ही रिस्टोर करना चाहते हैं। गाड़ी को सही में ज़रूरत होगी उतना ही हम उसमें काम करेंगे। फालतू खर्चा करके गाड़ी की प्राइसिंग नहीं बढ़ाना चाहते। गाड़ी में काफ़ी जगह पे पेंट भी ख़राब हो चुका है। गाड़ी की टेल लाइट भी ख़राब हो चुकी है। कस्टमर ने डेंट छुपाने के लिए काफ़ी जगह पे विनाइल रैप भी की हुई है। पेंट जॉब के लिए गाड़ी आ चुकी है। पेंट होने के बाद आप गाड़ी देख सकते हैं। हम इस गाड़ी में नई टेल लाइट, व्हील कवर और मड फ्लैप भी नए इंस्टॉल करने वाले हैं। हमने OVRM को भी बॉडी कलर में पेंट करवा लिया है। एक्सेसरी इंस्टॉलेशन के बाद अब गाड़ी की वॉशिंग हो रही है। गाड़ी का रिस्टोरेशन कंप्लीट हो चुका है। रिस्टोरेशन में हमें टोटल 12,500 का खर्चा आया है। हमने गाड़ी को पूरा पेंट नहीं किया है। काफ़ी जगहों पे छोटे डेंट और स्क्रैच थे, हमने उसे छोड़ दिया है कि गाड़ी की पेंट की साइन अच्छी थी। तो पूरी गाड़ी रीपेंट करके हम गाड़ी की वैल्यूएशन कम करना नहीं चाहते थे। अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।